In the previous lecture, we have discussed about the cerebrum. Okay? We have already discussed about the cerebrum. So, next. Okay, let me just move the slide. Okay. So in the previous class, already we have discussed about the brain. Okay. So we have discussed about the cerebrum. Okay, just a quick recap. Okay, I'm just making a quick recap. Okay. Okay, just I've made a making a quick recap. So just I have to take the pen size. Let me take the color. And here we go. Okay. In the previous class, already we have discussed about the forebrain. Okay. We discussed that forebrain, or it is also called prosencephalon. It has basically following parts. One part is the cerebrum. One part is the cerebrum. Okay. Already we have discussed about the cerebrum. Little bit also I will tell about cerebrum. Then it has the olfactory lobes. It has olfactory lobes. Okay. It has also what? Diencephalon. Diencephalon. Okay. So cerebrum, olfactory lobe and diencephalon, these are the part of the forebrain. Okay. Cerebrum, olfactory lobes and diencephalon. These are the part of the cerebrum. Again, in the diencephalon, we have the three parts. We have the epithalamus. We have the epithalamus. We have thalamus. And we have hypothalamus. Okay. Besides that, we have a special structure. That is called limbic system. That is called limbic system. Okay. So these are the parts of the forebrain. We have the cerebrum, olfactory lobes, and diencephalon. Okay. In diencephalon, we have the epithalamus, thalamus, and hypothalamus. In the limbic, and we also have a special system that is called limbic lobe. Iske baare mein hum padhenge in the today's class. Okay. So I have told you cerebrum. It is the largest part of the brain. Cerebrum consists of two cerebral hemispheres. Okay. Both the hemispheres are separated by a deep cleft, but they are connected by a band of nerve fiber called corpus callosum. Understood? And again, the outer part of the cerebral hemisphere is called cerebral cortex, which is the gray matter. Inner part is called the white matter. Because in gray matter, mein tumhara kya hota hai? You will find neurons, cell bodies of the neurons, they are aggregated in the outer part of the cerebral hemisphere cortex, so that is the grayish appearance. Lekin cerebral medulla mein tumhara kya hota hai? You will find the axon with the myelin sheath. That's why that is your white opaque appearance. Okay. Then humne kya padha tha? Cortex mein important areas hote hain. Sensory areas, motor areas and some association areas. Those are neither sensory nor motor. They involve in the complex activities like intersensory association, your motivation, your memory, like that. So, itna humne padh chuka tha, theek? Aur humne kya padha tha? Each cerebral hemisphere has different types of lobes. Ek hai tumhara frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe, theek? To ye sab tumhara lobe hai. To up to this we have read. Then uske baad hum next part hum jaate hain, theek? Okay. So, उसके बाद तुम्हारा हम थोड़ा पढ़ेंगे कहाँ गया? Let me एक मिनट. Midbrain, limbic lobe. इससे पहले yes, इसके बाद थोड़ा today we discuss about the diencephalon. ठीक? You know that our human brain is a hollow organ. ठीक? Brain में हमारा four ventricles हैं. Inside the human brain we have the four number of ventricles. ठीक है? हमारा ब्रेन के अंदर, इनसाइड द ब्रेन,
we have the four number of ventricles. Yaad rakhna. Theek? In the both the hemisphere, we have the one ventricle. In the both the cerebral hemisphere, we have one ventricle. Theek? So, ye do ho gaya. अब जो तुम्हारा डायनसेफालोन है, डायनसेफालोन, इसमें ब्रेन का थर्ड वेंट्रिकल होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये तुम्हारा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तुम्हारा कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी तुम्हारा आता है डायनसेफालोन। इट कंटेन्स थर्ड वेंट्रिकल ऑफ द ब्रेन। दो हेमिस्फीयर में तुम्हारा एक एक वेंट्रिकल हो गया, इसमें तुम्हारा है थर्ड वेंट्रिकल ऑफ द ब्रेन। ठीक, ओके। इट हैज थ्री पार्ट्स। एक होता है तुम्हारा एपिथैलेमस, इट हैज द थ्री पार्ट्स। One is the epithalamus. ये इसका रूप फॉर्म करता है। The roof of the diencephalon is called epithalamus. ठीक? इसके जस्ट पीछे, behind the epithalamus, we have pineal gland. Behind the epithalamus, we have the pineal gland. And very important point, it is non-nervous in nature. Epithalamus is, ये तुम्हारा कुछ ऑब्जेक्टिव बुक में क्वेश्चन रहता है, जो epithalamus तुम्हारा पार्ट होता है, ठीक? It is non-nervous in nature. It is not made up of nervous tissue. समझ में आया? And just behind the epithalamus, you will find our pineal gland. Just behind the epithalamus, you will find pineal gland. And epithalamus forms roof of the diencephalon. ठीक? उसके बाद तुम्हारा आता है thalamus. ठीक? Thalamus. Thalamus, they will form the lateral side of the diencephalon. Thalamus, they will form the lateral side. Okay? इसका मेन इंपोर्टेंट पॉइंट क्या है थैलेमस का? थैलेमस का तुम्हारा फंक्शन नीड में आ सकता है, ओके? इट इज द कोऑर्डिनेटिंग सेंटर, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी बुक, इट इज द कोऑर्डिनेटिंग सेंटर फॉर मोटर एंड सेंसोरी सिग्नलिंग। वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट बच्चों, ये पॉइंट तुम्हारा नीड में आ सकता है, थैलेमस का फंक्शन। ठीक, फंक्शन, इट इज ए कोऑर्डिनेटिंग सेंटर, इट इज ए कोऑर्डिनेटिंग सेंटर फॉर मोटर एंड सेंसोरी सिग्नलिंग। दैट्स व्हाई इसको हम रिले सेंटर भी बोलते हैं। उसी की वजह से थैलेमस को तुम्हारा रिले सेंटर भी बोला जाता है। इट इज ऑल्सो कॉल्ड रिले स्टेशन। ये थोड़ा याद रखना। कुछ बुक में दिया रहता है इसको गेट कीपर ऑफ द ब्रेन भी बोलते हैं। कुछ बुक में तुम्हारा मेंशन रहता है इसको गेट कीपर ऑफ द ब्रेन बोला जाता है थैलेमस को। It is the relay station, according to NCERT book, it is the coordinating center for motor and sensory signaling. समझ में आया? Thalamus का ये main point है, आ सकता है तुम्हारा exam में। ठीक। उसके बाद तुम्हारा जो hypothalamus, देखो, thalamus हमारा बीच में है, thalamus के ऊपर है epithalamus, उसके नीचे तुम्हारा hypothalamus। ठीक। It forms the floor or base of the diencephalon। ये diencephalon हमारा तुम्हारा क्या? It is a chamber-like structure. जिसमें कि हमारा थर्ड वेंट्रिकल है। इसका जो छत, इसका रूफ है एपिथैलेमस, दोनों साइड वॉल उसका है थैलेमस, उसका जो फ्लोर है तुम्हारा हाइपोथैलेमस। ठीक है, हाइपोथैलेमस में बहुत सारे इंपोर्टेंट तुम्हारा पॉइंट्स हैं तुम्हारा एनसीईआरटी बुक में याद रखने के लिए। ठीक, पहला इंपोर्टेंट पॉइंट क्या है? हाइपोथैलेमस कंटेन्स न्यूरो सिक्रेटरी सेल्स। ठीक, ये एक इंपोर्टेंट पॉइंट एनसीईआरटी बुक में बच्चों, योर हाइपोथैलेमस कंटेन्स न्यूरो सिक्रेटरी सेल। स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स आर देयर विच कैन प्रोड्यूस डिफरेंट टाइप्स ऑफ हॉर्मोन्स। समझ में आया? सो न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स दे रिलीज हाइपोथैलेमिक हॉर्मोन्स। दे रिलीज हाइपोथैलेमिक हॉर्मोन। एनीवन, मेरे को कुछ हाइपोथैलेमिक हॉर्मोन के नाम बताओ। नेम्स ऑफ हाइपोथैलेमिक हॉर्मोन्स। हाइपोथैलेमस कंटेन्स न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स, दे रिलीज हाइपोथैलेमिक हॉर्मोन्स। ओके, तो एनीवन, ऑक्सीटोसिन, यस, हाँ, जीएनआरएच, वेरी गुड। हमारा जीएनआरएच तुम्हारा, यस, जीएनआरएच, वेरी गुड। ऑक्सीटोसिन तुम्हारा रिलीज होता है हाइपोथैलेमस से, लेकिन तुम्हारा स्टोर होता है इन द पोस्टीरियर पिट्यूटरी, ये वहां से रिलीज होता है। ठीक, तो बहुत सारे बेसिकली हम पढ़ेंगे, बहुत सारे इससे रिलीजिंग हार्मोन निकलते हैं, बहुत सारे इनहिबिटिंग हार्मोन निकलते हैं। दे रेगुलेट द एक्टिविटीज ऑफ द पिट्यूटरी ग्लैंड। अंडरस्टूड? तो ये गया हमारा हाइपोथैलेमस। ओके, अगर हम देखें इसका फंक्शन देखेंगे, हाइपोथैलेमस इज वेरियस सेंटर्स फॉर रेगुलेटिंग वेरियस एक्टिविटीज फॉर वेरियस बॉडी फिजियोलॉजी लाइक टेम्परेचर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट।
हाइपोथैलेमस रेगुलेट्स योर बॉडी टेम्परेचर, इसको बॉडी का थर्मोस्टैट भी बोलते हैं। हाइपोथैलेमस ऑल्सो कॉल्ड थर्मोस्टैट ऑफ द बॉडी, थर्मोस्टैट, बिकॉज इट मेंटेन्स ए कॉन्स्टेंट बॉडी टेम्परेचर ऑफ 37 डिग्री सेल्सियस। समझ में आया? तो इसका एक इंपोर्टेंट फंक्शन तुम्हारा क्या है, इट मेंटेन्स द कॉन्स्टेंट बॉडी टेम्परेचर, हाइपोथैलेमस। ओके, इट हैज द सेंटर फॉर रेगुलेटिंग ऑर्ग फॉर ईटिंग एंड ड्रिंकिंग, वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट। इट हैज द सेंटर फॉर रेगुलेटिंग ऑर्ग माने डिजायर, ईटिंग ड्रिंकिंग, तुमको बच्चों भूख लगता है, ठीक है, तुमको प्यास लगता है, ठीक, इसका जो एक्टिविटी ये सब तुम्हारा हाइपोथैलेमस रेगुलेट करता है, हाइपोथैलेमस, ठीक है। अर्ग फॉर ईटिंग, अर्ग फॉर ईटिंग मतलब डिजायर फॉर ईटिंग, डिजायर फॉर ड्रिंकिंग, हाइपोथैलेमस। इट हैज ऑल्सो स्वेटिंग सेंटर, हमारा बॉडी में स्वेटिंग होता है। इट हैज ऑल्सो स्लीपिंग सेंटर, इट हैज ऑल्सो फैटिक सेंटर, इट हैज ऑल्सो सैटिएटी सेंटर, मीन्स सेंटर ऑफ सेटिस्फेक्शन। ये थोड़ा याद रखना, तुम्हारा नीट में आता है, तुम्हारा शायद प्रीवियस ईयर एग्जाम में भी क्वेश्चन में तुम्हारा आया था। तो हाइपोथैलेमस का फंक्शन तुम्हारा नीट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। इट इज द सेंटर्स फॉर रेगुलेटिंग वेरियस एक्टिविटीज लाइक बॉडी टेम्परेचर और फॉर ईटिंग ड्रिंकिंग। इसमें स्वेटिंग सेंटर है, स्लीपिंग सेंटर है, फैटिक सेंटर है, सैटिएटी मतलब सेंटर ऑफ सेटिस्फेक्शन यहाँ पे भी है, ठीक। तो ये तुम्हारा हो गया डायन्सेफालम। तो जस्ट मैंने तुमको समरी में समझाया ये, बिकॉज हम ये क्विक रिविजन हम कर रहे हैं, डिटेल्स हम नहीं जा रहे हैं यहाँ पे, हम एनसीईआरटी के इंपोर्टेंट पॉइंट्स सब क्विकली हम बच्चों यहाँ पे रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। सो देख लो, तो दीज आर द इंपोर्टेंट पॉइंट्स। ओके, ये हो गया। ओके, उसके बाद तुम्हारा ठीक और एक तुम्हारा स्ट्रक्चर यहां पे आएगा तुम्हारा, ठीक। और एक स्ट्रक्चर हमारा फोरब्रेन में आएगा, उसको हम बोलते हैं बच्चों ऑल्फैक्टरी लोब्स बोलते हैं, ठीक। और एक स्ट्रक्चर आएगा हमारा यहां पे, दैट इज कॉल्ड ऑल्फैक्टरी लोब्स, ठीक। ये तुमको हेल्प करेगा जब हम पढ़ेंगे सेंसरी ऑर्गन पढ़ेंगे हम, when you will read about the sense of smell, इसमें तुमको ये हेल्प करेगा olfactory lobe। एक पॉइंट है एनसीईआरटी बुक में तुम्हारा, olfactory lobes are the extensions of limbic system। मैं तुमको समझा रहा हूँ, देखो एक तुमको स्लाइड लेके मैं समझा रहा हूँ। एक पॉइंट है एनसीईआरटी बुक में दैट ये जो हमारा होता है olfactory lobes, they are the extension of limbic system। सपोज मैं एक डायग्राम तुमको समझाने के लिए बना रहा हूँ फॉर एक्सप्लेनेशन के लिए, ठीक, समझाने के लिए, समझाने के लिए, ठीक। तो ये हमारा सपोज ब्रेन है, सपोज ये तुम्हारा ब्रेन यहां पे है, ये तो आपका ब्रेन हो गया, ठीक। सपोज ये आपका ब्रेन हो गया, ब्रेन हो गया, ठीक। तो ब्रेन में हमारा क्या है तुम्हारा बच्चों, वी हैव वन सिस्टम पढ़ेंगे, उसका लिम्बिक सिस्टम बोलते हैं। तो यहां पे एक सिस्टम हमारा है, दैट इज कॉल्ड लिम्बिक सिस्टम, ठीक। एक सिस्टम तुम्हारा है, एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर यहां पे है, उसका हम बोलते हैं लिम्बिक सिस्टम, पढ़ेंगे भी इसके बारे में, दैट इज कॉल्ड लिम्बिक सिस्टम, ठीक। तो इसका जो एक्सटेंशन है तुम्हारा, दैट इज द ऑल्फैक्टरी लोब, इसका एक्सटेंशन, ये पॉइंट है तुम्हारा एनसीईआरटी बुक में, इसका जो एक्सटेंशन तुम्हारा है वो तुम्हारा होता है ऑल्फैक्टरी लोब्स, जो कि तुम्हारा जो हमारा नाजल चैम्बर है यहां पे हमारा रहता है ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम रहता है यहां पे, ये रूप द ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम, ये उसके कॉन्टैक्ट में तुम्हारा है। समझ में आया? स्ट्रक्चर ऐसा होता है, लिम्बिक सिस्टम होता है ब्रेन में, पढ़ेंगे इसके बारे में, लिम्बिक सिस्टम, उसका जो एक्सटेंशन तुम्हारा होता है दैट इज द ऑल्फैक्टरी लोब। तो ये तुम्हारा होगी ऑल्फैक्टरी लोब, ऑल्फैक्टरी लोब, ठीक। ओके, तो इसका फंक्शन क्या है, ये तुम्हारा क्या करते हैं, दे रिसीव द सेंस ऑफ स्मेल, जो भी तुम स्मेल लेते हो तुम्हारे नोज के जरिए, तो जो भी तुम स्मेल लेते हो नोज के जरिए, ये उसको रिसीव करते हैं भाई ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम, एंड उसको तुम्हारा ट्रांसफर करते हैं तुम्हारा कहां पे, नॉट टेम्पोरल लोब में, उसको वो सिग्नल रिसीव करेंगे बच्चे, वो क्या करेंगे, दे रिसीव द सिग्नल, दे रिसीव द सेंस ऑफ सिग्नल भाई ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम, olfactory lobes, and they transfer it into your, यहाँ पे जो होता है temporal lobe of the brain, they transfer into the temporal
लूप, टेम्पोरल लूप, समझ में आया, दे ट्रांसफर द सिग्नल टू द टेम्पोरल लूप, अंडरस्टूड। तो ये मैं समझा रहा था, ठीक। तो वी हैव द लिम्बिक सिस्टम, उसका एक्सटेंशन होता है ऑल्फैक्टरी लोब, वो क्या करते हैं, दे रिसीव द सिग्नल सेंस ऑफ स्मेल एंड ट्रांसफर टू द टेम्पोरल लोब। याद रखना बच्चों, जो सेरेब्रम का टेम्पोरल लोब में सेंसरी सिग्नल सब रिसीव होता है स्मेल का। तो देखो यही तुम्हारा है। तो ऑल्फैक्टरी लोब्स के बारे में बोल रहा था मैं, ऑल्फैक्टरी लोब्स, उसका ये जो पार्ट तुम्हारा होता है इसको ऑल्फैक्टरी बल्ब बोलते हैं। ये जो राउंडेड पार्ट होता है, इस राउंडेड पार्ट इज कॉल्ड ऑल्फैक्टरी बल्ब, दिस पार्ट इज द ऑल्फैक्टरी बल्ब, ठीक। एंड ये पार्ट को ऑल्फैक्टरी ट्रैक्ट बोलते हैं। यहां से हमारा जो ऑल्फैक्ट नर्व्स यहां से पास करता है। तो इनका काम क्या है बच्चों, दे रिसीव द सेंस ऑफ स्मेल एंड वाया ऑल्फैक्टरी ट्रैक्ट्स दे ट्रांसफर इट टू द टेम्पोरल लोब। एंड टेम्पोरल लोब में हमारा क्या होता है, तुम्हारा स्मेलिंग सेंटर रहता है, ये याद रखना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए, ठीक। सो देर आर सम एनिमल्स, जैसे तुम्हारा, जैसे मैं बताता हूं, ह्यूमन बींग में ये उतना डेवलप नहीं है ऑल्फैक्टरी लोब्स, ठीक। तो एनिमल्स लाइक तुम्हारा, जैसे कि मैं डॉग बता दे रहा हूं, डॉग, ठीक, तुम्हारा शार्क, डॉग शार्क, इनका बहुत ज्यादा होता है स्मेलिंग पावर, ठीक। सो वो तुम्हारा क्या करते हैं, वो उसको रिसीव करते हैं, वो उसको रिसीव करते हैं सेंस ऑफ स्मेल को, सॉरी, मतलब डॉग एंड शार्क का वेल डेवलप ऑल्फैक्टरी लोब, सो दैट दे रिसीव दैट वेरी शार्प सेंस ऑफ स्मेल। नेक्स्ट, उसके बाद जो पार्ट जो हमारा है बच्चों, वो तुम्हारा है लिम्बिक लोब के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, लिम्बिक सिस्टम और लिम्बिक लोब मैं बोल रहा था इसके बारे में, ठीक। लिम्बिक लोब तुम्हारा कहां पे है बच्चों, इट इज प्रेजेंट इन द इनर पार्ट ऑफ द सेरेब्रल हेमिस्फीयर। ये तुम्हारा कहां पे होता है, इनर पार्ट ऑफ सेरेब्रल हेमिस्फीयर में होता है। इसमें बहुत सारे डीप स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक। इट इज प्रेजेंट इन द इनर मोस्ट पार्ट ऑफ द सेरेब्रल हेमिस्फीयर, इट हैज सम डीप एसोसिएटेड स्ट्रक्चर लाइक एमिग्डाला हिप्पोकैम्पस, ठीक। एमिग्डाला मतलब क्या होता है बच्चों, आलमंड शेप, इट मींस आलमंड शेप, हिप्पोकैम्पस मींस सी हॉर्स शेप। सो ब्रेन में कुछ न्यूक्लियस होते हैं, कुछ स्ट्रक्चर होते हैं जिनका शेप होता है लाइक आलमंड, उसको एमिग्डाला बोलते हैं, जिनका शेप तुम्हारा होता है लाइक तुम्हारा सी हॉर्स, हिप्पोकैम्पस, ओके। तो इनका फंक्शन तुम्हारा क्या है, देखो इसका थोड़ा सा आइडिया तुमको दे रहा हूं क्या एक्चुअली तुम्हारा है, जस्ट आई एम गिविंग वन आइडिया, एक स्लाइड ले लिया जाए, देखो समझाने के लिए। इसका मतलब तुम्हारा क्या हुआ, देखो समझा रहा हूं, सपोज ये हमारा एक सेरेब्रल हेमिस्फीयर है, सपोज ये हमारा क्या है तुम्हारा, इट इज सेरेब्रल हेमिस्फीयर, ठीक, ये हमारा एक सेरेब्रल हेमिस्फीयर है, ये तुम्हारा सेरेब्रल हेमिस्फीयर है, सेरेब्रल हेमिस्फीयर। तो उसके डीप पार्ट में, इनर डीप पार्ट, ठीक, उसके इनर डीप पार्ट में सम स्पेशल स्ट्रक्चर होते हैं, उसके इनर डीप पार्ट में। जब तुम मेडिकल डॉक्टर बन जाओगे तो तुम थोड़ा डिटेल में पढ़ना इसके बारे में, ठीक, इस पार्ट में, ठीक। तो यहां पे कुछ स्ट्रक्चर होते हैं जिनका शेप तुम्हारा क्या होता है लाइक आलमंड, कुछ आलमंड जैसा तुम्हारा शेप रहता है, कुछ का शेप तुम्हारा रहता है लाइक सी हॉर्स, तुमने देखा होगा सी हॉर्स तुम्हारा कुछ इस तरह का एक एनिमल रहता है, हिप्पोकैम्पस और सी हॉर्स इस तरह कुछ एनिमल रहता है, सी हॉर्स, ठीक है। इसका मेल में ब्रूड पाउच होता है, हिप्पोकैम्पस का मेल में होता है ब्रूड पाउच। यस हर्षित नमस्ते बेटा, ठीक। सौरव आवते, ठीक, वेरी गुड। अरे क्या बोला, समझ में आ रहा है कि नहीं, मैं बोल रहा हूं लिम्बिक लूप, ठीक, ये तुम्हारा सेरेब्रम का इनर मोस्ट पार्ट में रहता है। इसमें बहुत सारे इंपोर्टेंट स्ट्रक्चर होते हैं लाइक एमिग्डाला, हिप्पोकैम्पस, ठीक। तो इसका फंक्शन देख लो, इसका फंक्शन वेरी वेरी इंपोर्टेंट। सो लिम्बिक सिस्टम अलोंग विद द हाइपोथैलेमस टुगेदर दे परफॉर्म वेरियस फंक्शन, उनका बहुत सारे फंक्शन होते हैं, दे हैव द मेनी फंक्शंस। जैसे कि तुम्हारा क्या क्या फंक्शन सब तुम्हारा है, दे रेगुलेट आवर सेक्सुअल बिहेवियर, वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट, ये सब पॉइंट एनसीईआरटी का याद रखो, दे रेगुलेट आवर सेक्सुअल बिहेवियर, ठीक।
expression of emotional reactions like your excitement, pleasure, rage, fear. ये सब को ये control तुम्हारे करते हैं. Excitement, pleasure, rage मतलब aggressive हो जाना. Rage मतलब very aggressive. Yes. Fear along with the motivation. तो ये इनका काम है. ये तो NEET exam में आ सकता है question. ठीक. Limbic lobe का function. तो limbic lobe and hypothalamus मिलकर काम करते हैं. ठीक. Limbic lobe along with the hypothalamus, they regulate your sexual behavior, expression of emotional reactions, ठीक, excitement, pleasure, rage, fear, तो ये सब motivation, ये सब काम करते हैं. ठीक, समझ में आया? तो ये बच्चा लोग हमारा हो गया, थोड़ा shortcut में हमने पढ़ लिया about हमारा forebrain के बारे में हमने पढ़ लिया, forebrain, ठीक, इसमें हमने पढ़ा cerebrum के बारे में पढ़ा हमने, जो initiative में point है, हमने पढ़ा about तुम्हारा diencephalon, olfactory lobes and the limbic system. Next. ठीक. उसके बाद हमारा बच्चा लोग आता है तुम्हारा क्या मिड ब्रेन आता है. उसके बाद तुम्हारा आता है क्या मिड ब्रेन. मिड ब्रेन देखो मिड ब्रेन का मतलब तुम्हारा क्या है. ये तुम्हारा कहां पे तुम्हारा है थैलेमस हाइपोथैलेमस एंड बोन्स के बीच में तुम्हारा है. ये तुम्हारा कहां पे है थैलेमस हाइपोथैलेमस मिड ब्रेन मतलब फोरब्रेन एंड मिड हाइंड ब्रेन के बीच में तुम्हारा है. मिड ब्रेन. मिड ब्रेन जो हमारा होता है इट इज प्रेजेंट बिटवीन योर फोरब्रेन एंड द मिड ब्रेन. फोरब्रेन का कौन सा पार्ट थैलेमस हाइपोथैलेमस एंड हाइंड ब्रेन का पोन्स इनके बीच में तुम्हारा होता है मिड ब्रेन. तुमको ये देखो डायग्राम में दिखा रहा हूं. एक डायग्राम थोड़ा तुमको जूम कर दे रहा हूं. ठीक डायग्राम अगर तुम्हें तुम डायग्राम देखोगे यहाँ पे तो यहाँ पे तुम्हारा देखो यहाँ पे तुम्हारा ये जो एरिया तुम्हारा हो गया ये तुम्हारा हो गया हाइपोथैलेमस थैलेमस थैलेमस. ये जो एरिया तुम्हारा हो गया ये एरिया तुम्हारा क्या हो गया थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस एरिया. ठीक ओके. ये जो एरिया हो गया हमारा पोन्स. ये एरिया हो गया पोन्स. पोन्स सो तुम्हारा थैलेमस हाइपोथैलेमस और पोन्स इनके बीच में जो पार्ट है इनके बीच में जो पार्ट है कौन सा ये वाला पार्ट है तुम्हारा. ठीक ये तुम्हारा है मिड ब्रेन. ये तुम्हारा पार्ट है तुम्हारा. हेलो बेटा. ठीक ओके समझ में आया. देखो मिड ब्रेन लोकेट करो. लोकेट द मिड ब्रेन मतलब कौन सा इसमें से मिड ब्रेन तुम्हारा है थैलेमस हाइपोथैलेमस ठीक पोन्स एरिया. तो अब तुम्हारा ये वाला जो एरिया तुम्हारा हो गया ये वाला एरिया ये तुम्हारा हो गया मिड ब्रेन एरिया. अब तुम डायग्राम में देखो एक पॉइंट मिड ब्रेन में कैनाल तुम्हारा पास करके गया. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. ये तुम्हारा नीट में आ सकता है. ठीक मिड ब्रेन में एक कैनाल पास हुआ है तुम्हारा. एक कैनाल तुम्हारा पास हुआ है तुम्हारा मिड ब्रेन में एक कैनाल. इसको हम क्या बोलते हैं सेरेब्रल एक्विडक्ट और इटर बोला जाता है. दैट इज कॉल्ड ये जो कैनाल एक कैनाल इज देयर द कैनाल पास थ्रू द मिड ब्रेन. ये कैनाल तुम्हारा क्या करता है देखो बच्चा लोग ये ब्रेन का थर्ड वेंट्रिकल है. ये जो तुम्हारा है ये एरिया को डायंसेफालन बोलते हैं. ये जो एरिया तुम्हारा हो गया ना एक्चुअली डायग्राम तुम्हारा मैंने ब्रेन स्टेम का डायग्राम जो है जो डायग्राम तुम्हारा क्या शो तुम्हारा कर रहा है द डायग्राम रिप्रेजेंट्स क्योंकि यहां पे जो तुम्हारा होगा देखो एक तुमको बता दे रहा हूं. ठीक तो यहां पे तुम्हारा सेरेब्रम ये होगा. ठीक ये उसका सेरेब्रम. ये सपोज सेरेब्रम हो गया. ठीक सेरेब्रम तो ये वाला पार्ट जो डायग्राम तुम्हारा किसका तुम्हारा है द डायग्राम तुम्हारा है ब्रेन स्टेम का. इसमें तुम्हें देखा गया है तुम्हारा मिड ब्रेन हाइंड ब्रेन को तुम देखा गया है. ठीक सो अब तुम देख लो मींस इन द मिड ब्रेन वन कैनल पासेस. ये कैनल तुम्हारे पास क्या है ये कैनल का तुम्हारा काम क्या है इट कनेक्ट्स योर फोर्थ वेंट्रिकल जो कि तुम्हारा होता है मेडुला ऑब्लोंगाटा में. दिस कैनल कनेक्ट्स फोर्थ वेंट्रिकल विद द थर्ड वेंट्रिकल. ये तुम्हारा ब्रेन का थर्ड वेंट्रिकल है प्रेजेंट इन द डायंसेफालम. ठीक तो ये जो होता है तुम्हारा सेरेब्रल एक्विडक्ट और डक्ट ऑफ तुम्हारा इटर भी बोला जाता है इसको. इट कनेक्ट थर्ड टू फोर्थ वेंट्रिकल. इट पासेस थ्रू द मिड ब्रेन. समझ में आया. थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूं. ठीक थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूं. तो अब थोड़ा यहां पे देखो समझ लो कि बीच में तुम्हारा मिड ब्रेन का ये कैनाल गया है. बच्चा लोग ये कैनाल तुम्हारा गया है इसको हमने इक्विडेट कहा. तो कैनाल का ये तुम्हारा डोर्सल पार्ट हो गया. ये कैनाल का वेंट्रल पार्ट हो गया. अगर कैनाल का डोर्सल साइड में हम देखेंगे फोर राउंडेड स्वेलिंग्स. देखो यहां पे
कैनाल का डोर्सल साइड में वी हैव द फोर नंबर ऑफ राउंडेड स्वेलिंग्स। इसको बच्चा लोग हम बोलते हैं क्या, इसको हम तुम्हारा बोलते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। इसको हम बोलते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, ठीक। इसमें दो सुपरियर कोलिकुली होते हैं, दो नीचे वाले, ये जो तुम्हारा ऊपर का दो हो गया इसको हम बोलते हैं सुपरियर कोलिकुली। कोलिकुली मतलब राउंडेड स्ट्रक्चर, नीचे वाले में तुम्हारा है इन्फेरियर कोलिकुली, पढ़ेंगे हम इसके बारे में। तो द होल स्ट्रक्चर्स आर कॉल्ड कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। ये कहां पे तुम्हारा है ना, मिडब्रेन के डोर्सल साइड में, उसके डोर्सल साइड में तुम्हारा है। मिडब्रेन का मिडिल में तुम्हारा एक्विडक्ट है, डोर्सल साइड में तुम्हारा क्या है ना, तुम्हारा कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। ओके, अब उसका तुम वेंट्रल साइड में आ जाओ, मिडब्रेन का वेंट्रल साइड में, यहां पे तुम देखो अब टू बैंड्स ऑफ नर्व फाइबर्स आर देयर, ठीक। इनको बोलते हैं क्रूरा सेरेब्री, इनको हम बोलते हैं क्रूरा सेरेब्री, याद रखना क्रूरा सेरेब्री। They are also part of the midbrain, crura cerebri. They are present in the ventral part of the midbrain. They are the two nerve fibers, two bands of nerve fibers. They connect your hind brain with the forebrain. समझ में आया? They are called crura cerebri. These are two bundles of nerve fibers. ठीक? They connect your forebrain with the hind brain. तो ये तुम्हारा बच्चा लोग हो गया तुम्हारा। तो ये area जो तुम्हारा हो गया, ये एरिया को हम बोलते हैं मिड ब्रेन एरिया। देखो मैं सर्कल कर रहा हूं यहाँ पे, ये जो एरिया तुम्हारा हो गया ये मिड ब्रेन एरिया, कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, एक्विडक्ट, क्रूरा सेरेब्री। समझ में आया? तो ये जो पार्ट तुम्हारा हो गया तुम्हारा मिड ब्रेन, फोरब्रेन एंड हाइंड ब्रेन के तुम्हारा मिड में तुम्हारा है। उसका डोर्सल साइड में कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, उसका तुम्हारा वेंट्रल साइड में तुम्हारा है क्रूरा सेरेब्री, उसका सेंटर में तुम्हारा क्या है, तुम्हारा सेरेब्रल एक्विडक्ट। आई थिंक ऑल क्लियर, ठीक। ओके, तो वही थोड़ा देखो तुम बता रहा था, थोड़ा फंक्शन देख लो। तो वी हैव द कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, इसको बच्चा लोग ऑप्टिक लोब भी बोला जाता है, देर ऑल्सो कॉल्ड ऑप्टिक लोब, इट इज ऑल्सो कॉल्ड ऑप्टिक लोब। इसका दो पार्ट्स है, सुपीरियर कोलिकुली, मैं बोला इन्फेरियर कोलिकुली, मतलब जो राउंडेड स्ट्रक्चर तुम्हारा है, जो ऊपर वाला जो पार्ट होता है, वी हैव द फोर राउंडेड स्ट्रक्चर, ऐसा है तुम्हारा फोर राउंडेड स्ट्रक्चर से, वहां पे जो ऊपर वाला जो पार्ट होता है उसको हम बोलते हैं सुपीरियर कोलिकुली, नीचे वाला हम बोलते हैं तुम्हारा इन्फेरियर कोलिकुली। तो इनका फंक्शन थोड़ा देखो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इनका जो तुम्हारा फंक्शन है तुम्हारा, द फंक्शन ऑफ सुपीरियर कोलिकुली तुम्हारा क्या होता है, They regulate your visual reflexes. Okay. Inferior का तुम्हारा काम क्या है? They regulate your auditory reflexes. Superior का काम तुम्हारा क्या होता है? They regulate your visual reflexes. समझ में आया? Togetherly they are also called optic lobe. ठीक। एंड वी हैव ऑल्सो हियर व्हाट, क्रूरा सेरेब्री, उसको बोला गया, पढ़े हमने सेरेब्रल पेडेंकल्स और क्रॉस सेरेब्री। तो ऑल क्लियर, तो इट इज अबाउट योर व्हाट, मिडब्रेन। उसके बाद हम पढ़ेंगे तुम्हारा क्या बच्चा, हम पढ़ेंगे अबाउट हाइंड ब्रेन। इट इज थ्री पार्ट्स, सेरेबेलम, पोन्स एंड मेडुला। अब मेडुला ऑब्लोंगाटा, सेरेबेलम, पोन्स एंड मेडुला ऑब्लोंगाटा। देखो ये वाला थोड़ा डायग्राम देख लो, इसको थोड़ा जूम किया जाए। सो इस डायग्राम में तुम्हारा, आप तुम्हारा क्या है, देखो ये डायग्राम में तुम्हारा ये वाला पोर्शन, यहां से यहां तक ये वाला पोर्शन, ठीक, ये तुम्हारा हो गया हाइंड ब्रेन। ये तुम्हारा मतलब मिड ब्रेन के नीचे वाला पार्ट से, मतलब यहां से ये जो एरिया हमारा हो गया, ये जो एरिया तुम्हारा, ठीक, ये हो गया हमारा हाइंड ब्रेन। इसमें तुम्हारा क्या क्या है देखो, तुम्हारा यहां पे तुम्हारा है पोन्स, ये तुम्हारा पोन्स है, पोन्स वेरोली बोलते हैं, पोन्स और पोन्स वेरोली। ये हो गया हमारा सेरेबेलम,
एंड ये नीचे वाला पार्ट तुम्हारा है सबसे, ये तुम्हारा है मेडुला ऑब्लोंगाटा, ठीक, बोन्स सेरेबेलम एंड मेडुला, हेलो किमोजुगन, हेलो क्या नाम है ये तुम्हारा, किम जोनगन, हेलो, ठीक है बेटा, हम ब्रेन का पार्ट सब डिस्कस हम कर रहे हैं, तो अभी हम थोड़ा पढ़ेंगे अबाउट द, समझ में आया, तो हाइंड ब्रेन में तुम्हारा तीन पार्ट होता है, पोन्स वेरोली और पोन्स सेरेबेलम एंड तुम्हारा होता है क्या, मेडुला ऑब्लोंगाटा। तो पहले हम थोड़ा पढ़ेंगे किसके बारे में, सेरेबेलम के बारे में पढ़ेंगे, सेरेबेलम, ठीक। तो अगर हम सेरेबेलम का बात करेंगे तो मैं स्लाइड शेयर कर रहा हूं बच्चा लोग, ठीक, सेरेबेलम, तो सेरेबेलम में कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स तुम्हारा यहां पे, सेरेबेलम में तुम्हारा क्या है, कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स तुम्हारा यहां पे सेरेबेलम। तो पहला इंपोर्टेंट पॉइंट यहां पे तुम्हारा क्या है, सेरेबेलम इज द सेकेंड लार्जेस्ट पार्ट ऑफ द ब्रेन। अगर हम देखा जाए तो ब्रेन का तुम्हारा ये सेकेंड लार्जेस्ट पार्ट है, सेकेंड लार्जेस्ट पार्ट ऑफ द ब्रेन इज द सेरेबेलम। एक इंपोर्टेंट पॉइंट एनसीईआरटी बुक में तुम्हारा है, अगर हम सेरेबेलम देखेंगे, अगर हम सेरेबेलम का स्ट्रक्चर हम देखेंगे, ठीक है, अगर हम सेरेबेलम का स्ट्रक्चर थोड़ा देखा जाए, कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स यहां पे हम डिस्कशन करेंगे सेरेबेलम के बारे में, ठीक। जैसे कि बच्चों तुम्हारा सेरेब्रम में दो हेमिस्फीयर होते हैं, ठीक, वो दो हेमिस्फीयर होते हैं, उसी तरह तुम्हारा सेरेबेलम में भी दो हेमिस्फीयर है, याद रखना बच्चों, सेरेबेलम में भी हमारा दो हेमिस्फीयर है, ये याद रखना थोड़ा, ठीक, सेरेबेलम में भी दो हेमिस्फीयर होते हैं, उनको बोला जाता है सेरेबेलर हेमिस्फीयर, ठीक, सेरेब्रल हेमिस्फीयर बोला जाता है, और क्या, इनके सेंटर में एक पार्ट होता है, इनके सेंटर में एक पार्ट होता है, उसको क्या बोलते हैं, एनीवन, द सेंट्रल पार्ट ऑफ द सेरेबेलम इज कॉल्ड व्हाट, एनीवन रिप्लाई इन द कमेंट बॉक्स। सेरेबेल, ये तुम्हारा सेरेबेलम का स्ट्रक्चर है, बोथ हेमिस्फीयर, इसमें दो हेमिस्फीयर तुम्हारा है, लेफ्ट एंड राइट हेमिस्फीयर है सेरेबेलम में भी, ठीक है, उसका सेंट्रल पार्ट को क्या, यस वेरी गुड, तो लोपिता ने आंसर बोला है, यस लोपिता, वेरी गुड बेटा, इसको बोला जाता है भर्मिस बोला जाता है, ठीक, भर्मिस, इसको भर्मिस हम बोलते हैं, भर्मिस में वॉर्म लाइक, इज ए वॉर्म लाइक स्ट्रक्चर, ठीक, वॉर्म लाइक। ये क्या करता है, जैसे कि हमारा सेरेब्रम में कॉर्पस कैलोजम है, ठीक है, तो यहां पे भर्मिस है, समझ में आया, ओके। एक इंपोर्टेंट पॉइंट है एनसीईआरटी बुक में बच्चा लोग, इसका जो सरफेस है हाईली कॉन्वोल्यूटेड, ये जो सरफेस तुम देख रहे हो, द सरफेस इज हाईली कॉन्वोल्यूटेड, इसका जो सरफेस होता है कॉन्वोल्यूटेड, मतलब यहां पे भी तुम्हारा गायरी सल्काई है, जैसे कि हमारा सेरेब्रल कॉर्टेक्स में तुम्हारा होता है गायरी सल्काई, तो इसका सरफेस भी तुम्हारा जो होता है हाईली कॉन्वोल्यूटेड, ठीक। इसका रीजन तुम्हारा क्या है, टू ऑक्यूपाई मोर नंबर ऑफ न्यूरॉन्स, इसका भी यही फंक्शन, एनसीईआरटी बुक में पॉइंट है तुम्हारा, अच्छा से पढ़ना थोड़ा, ठीक। इसका जो सरफेस तुम्हारा है, सरफेस तुम्हारा हाईली कॉन्वोल्यूटेड है, इसका सरफेस भी कॉन्वोल्यूटेड है, फॉर व्हाट, टू इंक्रीज द सरफेस एरिया ऑफ द सेरेबेलम, समझ में आया, ओके। और एक इंपोर्टेंट पॉइंट, इंपोर्टेंट पॉइंट तुम्हारे यहां पे है, अगर हम इसका देखेंगे ग्रे और व्हाइट का अरेंजमेंट, अगर हम देखेंगे, ठीक, अगर हम इसका देखेंगे अरेंजमेंट ऑफ ग्रे मैटर एंड व्हाइट मैटर देखा जाए तो क्या होगा, वो बच्चा लोग ट्री जैसा उनका अरेंजमेंट है, वो तुम्हारा क्या, उनका ट्री जैसा अरेंजमेंट है, अरेंजमेंट ऑफ ग्रे एंड व्हाइट मैटर का, यस वेरी गुड, इसने रिप्लाई भी दे दिया है, वेरी गुड, सो दे हैव अरेंजमेंट ऑफ व्हाइट एंड ग्रे मैटर लाइक ट्री, पेड़ कैसे अरेंजमेंट का, ठीक, ओके, इनको बोलते हैं, यस वेरी गुड, मानसी ने आंसर दिया है आर्बोर वाइटा, वेरी गुड, तो इनको बच्चा हम बोलते हैं आर्बोर वाइटा, आर्बोर वाइटा, और इनको ट्री ऑफ लाइफ भी बोला जाता है, दे आर ऑल्सो कॉल्ड ट्री ऑफ लाइफ, ओके,
no problem. They are also called tree of life. याद रखना. तो कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स है सेरेबेलम में. वर्मिस आर्बर वाई का ट्री ऑफ लाइफ. ओके, ये जो सेरेबेलम होता है यहाँ पे कुछ स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स देखे जाते हैं बच्चों, उनको हम क्या बोलते हैं, परकिंजे सेल्स. ये थोड़ा याद रखना, परकिंजे सेल्स. ओके, नो प्रॉब्लम बेटा, परकिंजे सेल्स. ठीक, एक होता है परकिंजे फाइबर, वो तुम्हारे हार्ट में होता है. एक होता है हमारा परकिंजे फाइबर, दे आर द पार्ट ऑफ द कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ द हार्ट. एसए नोड, एबी नोड, परकिंजे फाइबर्स. ठीक, एक होता है तुम्हारा परकिंजे सेल्स, दे आर द मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड टाइप ऑफ न्यूरॉन्स. परकिंजे सेल्स जो तुम्हारे होते हैं, दे आर द मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड और मोस्ट कॉम्प्लेक्स टाइप ऑफ न्यूरॉन्स. वी कैन से मोर एडवांस टाइप ऑफ न्यूरॉन परकिंजे सेल्स. ये तुम्हारा पाया जाता है सेरेबेलम में. तो समझ में आया, ये इंपोर्टेंस का स्ट्रक्चर है. इफ यू सी द फंक्शन ऑफ सेरेबेलम, इसका फंक्शन तुम्हारा क्या है, एनीवन रिप्लाई कर सकते हो मेरे को, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ सेरेबेलम, इसका फंक्शन क्या है हमारे ह्यूमन बॉडी में, सेरेबेलम का फंक्शन क्या है. यस, बॉडी बैलेंस, वेरी गुड. तो इसका काम तुम्हारा क्या होता है, इट मेंटेन्स द इक्विलिब्रियम ऑफ द बॉडी. अब मेरे को बताओ ये इंपल्स कहां से रिसीव करता है फॉर इक्विलिब्रियम के लिए, एनीवन, इसका काम है मेंटेन करना. ठीक, लेकिन ये सिग्नल कहां से लाता है, इट्स नो प्रॉब्लम बेटा, नो प्रॉब्लम. तो मेरा यहां पे क्वेश्चन तुम्हारा, यस वेरी गुड, ना जो ईयर का कौन से पार्ट से, यस वेरी गुड, उसका तुम्हारा होता है सेमी सर्कुलर केनाल. ठीक, सेमी सर्कुलर केनाल, वहां पे तुम्हारा क्रिस्टा एम्पुलरिस तुम्हारा रहता है, यूट्रिकल सेक्यूल, वहां पे मैक्यूला रहता है. यस, तो क्रिस्टा एम्पुलरिस एंड मैक्यूला से इसके पास सिग्नल आएगा टू मेंटेन द बैलेंस ऑफ द बॉडी. समझ में आया, तो ये तुम्हारा फंक्शन है सेरेबेलम का. इट इज द सेकेंड लार्जेस्ट पार्ट ऑफ द ब्रेन, इट इज ऑल्सो कॉल्ड लिटिल ब्रेन. सेरेबेलम का मीनिंग तुम्हारा क्या है, लिटिल ब्रेन, लिटिल ब्रेन. आई थिंक यू ऑल गॉट क्लियर. तो ऑल अबाउट द, इतना ही तुम्हारा लगभग क्वेश्चन है. बहुत से कॉन्सेप्ट है, जब तुम मेडिकल डॉक्टर बन जाओगे तो तुम बहुत कुछ पढ़ना है इसमें. ये तुम्हारा जस्ट अभी नीट के लिए इतना सफिशिएंट. समझ में आया, ओके. तो वही मैं तुमको बता रहा था पॉइंट सब. तो अगर तुम सेरेबेलम टॉपिक अगर तुम पढ़ते हो, ठीक, इफ यू आर रीडिंग द टॉपिक सेरेबेलम, तो ये कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स हैं. तो अगर हम सेरेबेलम पॉइंट पढ़ते हैं, इंपोर्टेंट पॉइंट्स मैंने हाईलाइट कर दिया है. इसका सरफेस होता है हाईली कॉन्वोल्यूटेड सरफेस. ठीक, इसका सेंट्रल पार्ट को हम वर्मिस बोलते हैं, आर्बर वाइटा इसमें और ट्री ऑफ लाइफ इसमें है. ठीक, मैंने पॉइंट्स कर दिया है एंड परकिंजे सेल्स. ठीक, अगर कोई बच्चा सेरेबेलम पढ़ता है टॉपिक तो उसको ये सब पॉइंट याद रखना पड़ेगा. ठीक, उसका सरफेस होता है कॉन्वोल्यूटेड, उसका सेंट्रल पार्ट होता है वर्मिस, उसमें होता है तुम्हारा आर्बर वाइटा और ट्री ऑफ लाइफ, स्पेशल अरेंजमेंट ऑफ ग्रे एंड व्हाइट मैटर, उसमें होते हैं परकिंजे सेल्स. ठीक, तो ये इसके कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स हैं. okay. उसके बाद तुम्हारा आ गया क्या, पॉन्स और पॉन्स वेरुली. ठीक, पॉन्स वर्ड का मीनिंग तुम्हारा क्या होता है बताओ, व्हाट डू मीन बाय द वर्ड पॉन्स. पॉन्स का मतलब होता है ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर, इसका मतलब तुम्हारा होता है ब्रिज, इसका मतलब होता है लाइक ए ब्रिज. यस, पॉन्स मतलब ब्रिज. इसका काम क्या है, एनसीईआरटी में बुक में दिया गया है, पढ़ना एक पॉइंट, एक पॉइंट है एनसीईआरटी बुक में. पॉन्स कॉन्टेंस फाइबर ट्रैक्स, इसमें बहुत सारे फाइबर ट्रैक्स होते हैं, लाइक तुम्हारा ट्रांसवर्स ट्रैक्स होते हैं, लॉन्गिट्यूडनल ट्रैक्स होते हैं. ट्रैक्स मतलब रास्ता. ठीक, ये तुम्हारा क्या करता है, इट कनेक्ट्स योर तुम्हारा फोरब्रेन विद द हाइंड ब्रेन. इसमें तुम्हारा पॉन्स का मतलब होता है ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर, इट इज ए ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर. पॉन्स देखो, एक डायग्राम थोड़ा दिखा देता हूं, ये जो डायग्राम थोड़ा जूम कर दे रहा हूं यहाँ पे. ठीक, थोड़ा और जूम कर दिया जाए, देख लो अभी. तो डायग्राम में तुम्हारा ये जो पार्ट तुम्हारा है पॉन्स है, तो ये जो वाला पार्ट तुम्हारा है, ये वाला पार्ट, तो ये तुम्हारा पॉन्स वेरुली और पॉन्स. ठीक, इसमें बहुत सारे ट्रैक्स हैं, ट्रैक्स मतलब रास्ता.
ठीक, मतलब इसके अंदर तुम्हारे बहुत से रास्ता है, तो बहुत से रास्ते सब ऐसे हैं, ट्रांसवर्स, ठीक, तुम्हारे लॉन्गिट्यूडनल, बहुत सारे ऐसे ट्रैक्स सब है, ये सपोज ट्रांसवर्स ट्रैक्स हो गया, ये ट्रांसवर्स ट्रैक्स हो गया, ठीक, ये तुम्हारा हो गया लॉन्गिट्यूडनल ट्रैक्स हो गया, तो ये तुम्हारा करता क्या है, इट कनेक्ट द वेरियस पार्ट ऑफ द ब्रेन, दैट्स व्हाई द नेम इज द पोन्स, पोन्स मतलब होता है ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर, ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर, इट हैज द फाइबर ट्रैक्स, द ट्रैक्स मे बी आइदर लॉन्गिट्यूडनल, द ट्रैक्स मे बी आइदर ट्रांसवर्स शेप में, दे कनेक्ट द वेरियस पार्ट ऑफ द ब्रेन, ओके, तो यही उसका मेन फंक्शन है पोन्स का। और एक पॉइंट तुम इसमें याद रखना, इसमें तो न्यूमोटेक्सिक सेंटर होता है, ठीक, पोन्स में तुम्हारा क्या होता है, यू विल फाइंड ए न्यूमोटेक्सिक सेंटर, इसको भी मैंने ये लिख दिया है पॉइंट, ठीक। तो अगर अगर हम पोन्स पढ़ते हैं टॉपिक, तो तुमको की पॉइंट, देखो बच्चों तुमको अभी की पॉइंट, तुमको अभी अभी तुम्हारा पास देखो टाइम अभी नहीं है, तो तुम अभी क्या करो, ऐसे की पॉइंट सब नोट डाउन करो, जैसे कि सेरेबेलम, ठीक, सेरेबेलम में क्या क्या की पॉइंट्स है, कॉन्वोल्यूटेड सरफेस है की पॉइंट्स, वर्मिस है, आर्बर वाइटा है, परकिंजे सेल्स है, अगर क्वेश्चन आएगा तो इसी में से आएगा, और कुछ क्वेश्चन है ही नहीं तुम्हारा सेरेबेलम में, ठीक। अगर हम पोन्स पढ़ेंगे, हाँ यस, हम डिस्कस करेंगे उसको, मैं आ रहा हूं, पेंटिंग इन डॉग्स कंट्रोल बाय एनिमल, पेंटिंग ह्यूमन में क्या होगा, तो डॉग का बात चले गया, ठीक, वो ठीक है। पोन्स, अगर कोई बच्चा पोन्स के बारे में पढ़ता है तो उसको क्या याद रखना पड़ेगा, पोन्स में फाइबर ट्रैक्स होते हैं फॉर कनेक्टिंग वेरियस पार्ट्स ऑफ द ब्रेन, इट इज ऑल्सो इंपोर्टेंट न्यूमोटेक्सिक सेंटर, ठीक। तो इसका फंक्शन तुम्हारा क्या बताओ, ह्यूमन बींग में क्या फंक्शन है, व्हाट एनीवन रिप्लाई, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ न्यूमोटेक्सिक सेंटर इन ह्यूमन बींग, तुमने इसको पढ़ा होगा रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग में, तुमने इसको पढ़ा होगा, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ न्यूमोटेक्सिक सेंटर, एनीवन रिप्लाई, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ, यस, इट मॉडरेट द रेट ऑफ ब्रीदिंग, इट रिड्यूसेस ड्यूरेशन ऑफ इंस्पिरेशन, इट रिड्यूसेस ड्यूरेशन ऑफ इंस्पिरेशन, ये फास्टर ब्रीदिंग तुम्हारा कराता है, डिक्रीज नहीं रहेगी, मॉडरेट मतलब चेंज करता है तुम्हारा, ठीक, न्यूमोटेक्सिक सेंटर तुम्हारा, इट रिड्यूसेस, और लिमिट्स, एक पॉइंट है एनसीईआरटी बुक में पढ़ना तुम्हारा, इट लिमिट्स द ड्यूरेशन ऑफ इंस्पिरेशन, मतलब तुम्हारे इंस्पिरेशन के बीच का ड्यूरेशन कम जाता है, मतलब ब्रीदिंग तुम्हारा फास्टर होगा, समझ में आया, न्यूमोटेक्सिक सेंटर। और एक तुम्हारा क्या होता है यहाँ पे, और एक तुम्हारा होता है, और एक क्या होता है बताओ, एक तो तुम्हारा हो गया न्यूमोटेक्सिक सेंटर, और एक सेंटर होता है यहाँ पे ब्रीदिंग के लिए, मैंने एक के बारे में लिखा है यहाँ पे, और एक भी सेंटर तुम्हारा होता है इसमें, और क्या उसको बोलते हैं, देयर इज एक्चुअली अ हाइपोथेटिकल सेंटर, उसको हम बोलते हैं एपिन्यूस्टिक सेंटर, ये भी थोड़ा याद रखना, ठीक, एपिन्यूस्टिक सेंटर, यस, तुम इन जनरल याद रखो इनका काम तुम्हारा क्या है, दे रेगुलेट योर ब्रीदिंग रेट, मेडुला ऑफ लोंगाटा यहां पे नहीं होता है, वो एक अलग पार्ट है, ठीक, तो इसमें फाइबर ट्रैक्ट होते हैं, और वी हैव द सेंटर फॉर रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग, लाइक तुम्हारा न्यूमोटेक्सिक सेंटर, एपिन्यूस्टिक सेंटर, दे रेगुलेट, दे मॉडरेट योर रेट ऑफ ब्रीदिंग, समझ में आया। उसके बाद तुम आ जाओ, देख लो यहां पे थोड़ा डायग्राम थोड़ा मैं दिखा दे रहा हूं, ठीक, उसके नेक्स्ट पार्ट तुम आ जाओ, दैट इज कॉल्ड मेडुला ऑब्लोंगाटा, शॉर्ट में उसको मैंने उसको एमओ लिख दिया, ठीक, ये तुम्हारा एक्चुअली मेडुला ऑब्लोंगाटा, ठीक, ये देखो इट्स समवट लाइक सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर, ठीक, और तुम्हारे ब्रेन का लोअर मोस्ट पार्ट में तुम्हारा है मेडुला ऑब्लोंगाटा, मेडुला ऑब्लोंगाटा तुम्हारा जो ब्रेन का सबके सबसे लोअर मोस्ट पार्ट में है, ये तुम्हारा सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर, ओके, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तुम्हारा क्या है, इट कॉन्टेंस फोर्थ वेंट्रिकल ऑफ द ब्रेन, ये याद रखना बच्चों, ठीक, मेडुला ऑब्लोंगाटा कॉन्टेंस व्हाट, फोर्थ वेंट्रिकल ऑफ द ब्रेन, यहाँ पे तुम्हारे ब्रेन का फोर्थ वेंट्रिकल होता है, फोर्थ वेंट्रिकल, ठीक है, इट कॉन्टेंस फोर्थ वेंट्रिकल ऑफ द ब्रेन, देखो थर्ड वेंट्रिकल यहाँ पे, ठीक, ब्रेन में, इन ब्रेन वी हैव द फोर नंबर ऑफ वेंट्रिकल्स, दोनों सेरेब्रल हेमिस्फीयर में वन वन वेंट्रिकल तुम्हारा है,
डायन्सेफालम में तुम्हारा होता है थर्ड वेंट्रिकल, और इन द मेडुला ऑब्लोंगाटा वी हैव द फोर्थ वेंट्रिकल। ठीक, ओके, समझ में आया? ओके, तो इसका फंक्शन इंपोर्टेंट है, तुम्हारा मेडुला ऑब्लोंगाटा का तुम्हारा फंक्शन तुम्हारा एग्जाम में आएगा। देखो, ब्रेन जो तुम्हारा स्ट्रक्चर है ना बच्चों, इसका हम फंक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे, इसका एनाटॉमी हम यहाँ नहीं पढ़, एनाटॉमी इसका बहुत डिटेल, बहुत वास्ट है। व्हेन यू बिकम द एमबीबीएस डॉक्टर, ठीक, तब तुम ह्यूमन एनाटॉमी पढ़ना है इसके डिटेल्स में। अभी तो नीट के लिए इसका फंक्शन है, मतलब कौन से पार्ट का क्या फंक्शन है ये तुमको याद रखना है। पोन्स का फंक्शन क्या है, सेरेबेलम का फंक्शन क्या है, थैलेमस का फंक्शन क्या है, हाइपोथैलेमस का फंक्शन क्या है, हमको सबको उनका फंक्शन याद रखना है हमको। ठीक, तो अब हम देखेंगे व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ मेडुला ऑब्लोंगाटा, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट तुम्हारा। ठीक, देखो मैंने लिस्ट अप कर दिया है, इसका लिस्ट कर दिया। देखो, तो पहला पॉइंट तो तुम इसमें क्या याद रखोगे, इसमें तुम्हारा क्या है, इसमें तुम्हारा फोर्थ वेंट्रिकल है। ठीक, फोर्थ वेंट्रिकल, ये याद रखना एक पॉइंट। सेकंड पॉइंट, इट हैज वेरियस कंट्रोलिंग सेंटर, इसे बहुत सारे कंट्रोलिंग सेंटर है, बहुत सारे, जैसे कि एक तुम्हारा कंट्रोल रूम तुम्हारा होता है। ठीक, क्या क्या सब है इसमें कंट्रोलिंग सेंटर, रेस्पिरेशन के लिए तुम्हारा है, इट रेगुलेट्स आवर रेस्पिरेशन, हमारा ब्रीदिंग सेंटर यहाँ पे, हमारा जो होता है ब्रीदिंग सेंटर मेन तुम्हारा, उसको क्या बोलते हैं, एनीवन रिप्लाई, व्हाट इज द नेम ऑफ द ब्रीदिंग सेंटर अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी बुक, एनीवन रिप्लाई, आवर ब्रीदिंग सेंटर प्रेजेंट इन द मेडुला ऑब्लोंगाटा, इसको क्या बोलते हैं, एनीवन रिप्लाई, कोई बोलो, ब्रीदिंग सेंटर जो होता है मेडुला, यस वेरी गुड, मेघा ने इसको आंसर दिया है, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, वेरी गुड, उसको हम बोलते हैं रेस्पिरेटोरी, रेस्पिरेटोरी रिदम। ठीक बच्चों, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर बोलते हैं। ठीक, वही तुम्हारा, अलोंग विद दैट व्हाट वी हैव, वी आल्सो हैव कार्डियोवास्कुलर रिफ्लेक्सेस, मतलब जितने भी तुम्हारे कार्डियो रिफ्लेक्सेस तुम्हारा होते हैं उसका सेंटर सब तुम्हारा यहाँ पे तुम्हारा है, एनसीटी में सब वर्ड तुम्हारा है, इट इज द कंट्रोलिंग सेंटर फॉर रेस्पिरेशन, इट इज द कंट्रोलिंग सेंटर फॉर कार्डियोवास्कुलर रिफ्लेक्सेस, ये तुम्हारा है, समझ में आया? ओके, देन उसके बाद तुम्हारा क्या होता है, गैस्ट्रिक सिक्रेशन सेंटर यहाँ पे, इट इज द सेंटर फॉर गैस्ट्रिक सिक्रेशन, ये थोड़ा याद रखना। ओके, उसके बाद सबसे मेन पॉइंट ये पिले बच्चों, देखो एनसीईआरटी बुक में तुम्हारे ये तीन पॉइंट दिया गया है, दैट इट हैज द, यस हाँ ठीक ठीक, एनसीईआरटी बुक में तुम्हारा ये तीन पॉइंट दिया गया है, इट हैज द कंट्रोलिंग सेंटर फॉर रेस्पिरेशन, फॉर कार्डियोवास्कुलर रिफ्लेक्सेस एंड फॉर गैस्ट्रिक सिक्रेशन। ठीक, लेकिन तुम्हारा और भी कुछ मैंने लिस्ट अप तुम्हारे किया है, और भी कुछ मैंने तुम्हें लिस्ट यहाँ पे किया है जो कि तुम्हें हेल्प करेगा कुछ क्वेश्चन थोड़ा करने के लिए, और ये बहुत सारे, देखो जितने भी हमारे रिफ्लेक्स सेंटर तुम्हारा है वो सब यहाँ पे है, ऑल द रिफ्लेक्स सेंटर, ठीक यहाँ पे सब है, जैसे तुम्हारा बच्चों स्वालोइंग सेंटर यहाँ पे, व्हेन यू आर स्वालोइंग द फूड, ये यहाँ पे है, तुम्हारा वोमिटिंग सेंटर बच्चा यहाँ पे तुम्हारा है, वोमिटिंग सेंटर तुम्हारा यहाँ पे है, सेंटर फॉर पेरिस्टल्सिस यहाँ पे तुम्हारा है, सैलिवेशन सेंटर, कफिंग सेंटर, स्नीजिंग, यानोइंग, All are the different types of reflex activities. Reflex activities. ठीक? So all the center तुम्हारा सब यहाँ पे present. ये थोड़ा याद रखना. ठीक? तो respiration center, center for cardiovascular reflexes, gastric secretion. Along with that we have the center for various reflex activities. समझ में आया? Okay. तो तुम्हारा एनसीईआरटी में इतना ही बच्चा, ठीक है, तुम्हारा एनसीईआरटी में तुम्हारा देखो एनसीईआरटी जो तुम्हारा दिया गया है उसमें तुम्हारा ओनली जो सीएनएस पार्ट है उसमें तुम्हारा ओनली बोला गया है किसके बारे में, ओनली तुम्हारा बोला गया है तुम्हारा ब्रेन के बारे में। ठीक, ब्रेन का जो पार्ट सब डिस्क्राइब उसमें तुम्हारा है, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है रिगार्डिंग तुम्हारा स्पाइनल कॉर्ड। ठीक, फिर भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स तुमको बताऊंगा स्पाइनल कॉर्ड के बारे में जो तुमको हेल्प करेगा नीट एग्जाम के लिए अगर कुछ क्वेश्चन आता है वैसे। ठीक है, तो हम कुछ बेसिक पॉइंट और इतना डिटेल में नहीं जाएंगे स्पाइनल कॉर्ड के बारे में, कुछ तो पॉइंट
पर सर एनसीईआरटी बाबा क्लियर नहीं करता है। एनसीईआरटी बाबा कौन है रे? ठीक है, थोड़ा देखो हम स्पाइनल, देखो ये तुम्हारा हो गया ब्रीथ पार्ट डिस्कस हमने कर लिया, ठीक। तो उसके बाद हम डिस्कस करते हैं थोड़ा स्पाइनल कॉर्ड के बारे में, कुछ बेसिक चीजें तुम्हें बताऊंगा, ठीक। कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स हम डिस्कस हम करेंगे स्पाइनल कॉर्ड के बारे में। देख लो, अगर हम स्पाइनल कॉर्ड देखेंगे तो क्या हम याद रखेंगे, ठीक। स्पाइनल कॉर्ड तुमको इसका, देखो जो स्पाइनल कॉर्ड हमारा होता है, जैसे कि सपोज तुम्हारा ये तुम्हारा हो गया सपोज मेडुला ऑब्लोंगाटा, ठीक, ये मेडुला ऑब्लोंगाटा हो गया। इट कंटिन्यूज डाउनवर्ड इन द फॉर्म ऑफ स्पाइनल कॉर्ड, समझ में। हमारा जो मेडुला ऑब्लोंगाटा होता है, ये तुम्हारा हो गया बच्चों मेडुला ऑब्लोंगाटा, ठीक। इट कंटिन्यूज डाउनवर्ड इन द फॉर्म ऑफ व्हाट, स्पाइनल कॉर्ड, ठीक। राम राम बेटा, हिमांशु गुर्जर, राम राम, ठीक। देखो मेडुला ऑब्लोंगाटा कंटिन्यूज डाउनवर्ड इन द फॉर्म ऑफ व्हाट, स्पाइनल कॉर्ड, समझ में आता है। ओके, मेरे को बताओ यहां पे एक फोरामेन होता है, फोरामेन, उस फोरामेन से ये बाहर आता है, क्या बोलते हैं उसको, यहां पे तुम्हारा एक फोरामेन होता है, ठीक। यहां पे एक फोरामेन होता है, वहां पे एट द बेस ऑफ द स्कल, हमारे स्कल का बेस में एक फोरामेन होता है, यस, स्कल का बेस में एक फोरामेन होता है, उस फोरामेन से तुम्हारा क्या स्पाइनल कॉर्ड बाहर आता है उस, अरे ये तुम्हारा एनसीईआरटी बुक में है, ठीक, इसको क्या बोलते हैं, ये तुम्हारा हो गया स्पाइनल कॉर्ड, यस। वानी नजराना न्यू, नो प्रॉब्लम बेटा, ऑल ओके। तो मेरे को बताओ, एनीवन रिप्लाई, यस हितेश ने लिखा है फोरामेन मैग्नम, वेरी गुड। So this is called foramen of magnum. This is called foramen of magnum. Okay. So if you take a cross section of the spinal cord, अगर हम cross section लेंगे spinal cord का, suppose तुमने क्या किया, एक cross section ले लिया spinal cord का, ठीक, एक हमने cross section suppose ले लिया spinal cord का, अगर हम क्रॉस सेक्शन लेंगे स्पाइनल कॉर्ड का, सो इसमें एक बटरफ्लाई शेप का इसका होता है, ठीक, ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ये सेंट्रल कैनाल है। तो स्पाइनल कॉर्ड का जो ट्रांसवर्स सेक्शन इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर इफ यू नो द दिस पार्ट, ये तुमको हेल्प करेगा व्हेन यू विल स्टडी अबाउट द रिफ्लेक्स सेक्शन में, इसीलिए इसको बता रहा हूं, यस वेरी गुड है। तो इसका जो तुम्हारा होता है आउटर पार्ट, ठीक, इसका जो तुम्हारा आउटर पार्ट होता है, आउटर पार्ट तुम्हारा होता है व्हाइट मैटर, इसका आउटर पार्ट तुम्हारा होता है व्हाइट मैटर, ठीक। उसका जो इनर पार्ट होता है बटरफ्लाई शेप में, उसको हम बोलते हैं ग्रे मैटर, इसको हम बोलते हैं ग्रे मैटर, ये थोड़ा याद रखना। लेकिन ब्रेन में तुम्हारा उल्टा है, ब्रेन में तुम्हारा क्या है, बाहर की तरफ ब्रेन, अंदर में तुम्हारा है व्हाइट मैटर, लेकिन यहाँ पे उल्टा है, आउटर में तुम्हारा है ग्रे मैटर तुम्हारा है, ठीक, इनर में तुम्हारा बटरफ्लाई शेप तुम्हारा व्हाइट मैटर है, ठीक, ओके। तो ये जो तुम्हारा पार्ट यहाँ पे तुम्हारा होता है स्पाइनल कॉर्ड का, ठीक, इसको हम डोर्सल हॉर्न बोलते हैं, इसको इट इज कॉल्ड डोर्सल हॉर्न, इसको डोर्सल हॉर्न बोला जाता है, इसको हम बोलते हैं वेंट्रल हॉर्न, ठीक, इसको बोलते हैं वेंट्रल हॉर्न बोलते हैं, ठीक, ओके। तो बेसिकली तुम्हारा क्या होता है, ये जो वेंट्रल हॉर्न उसका होता है, ठीक। तो मेरे को अगर हम फंक्शन देखेंगे, ठीक, बिकॉज यहां से तुम्हारा स्पाइनल कॉर्ड निकलता है, तो तुम्हारा एक क्वेश्चन भी तुम्हारा आता है, तो याद रखना जो वेंट्रल हॉर्न इसका तुम्हारा होता है, ये तुम्हारा मोटर होता है, इट इज मोटर इन नेचर, ये याद रखना, जो वेंट्रल हॉर्न तुम्हारा होता है मोटर इन नेचर, मतलब यहां से तुम्हारा सिग्नल जाएगा, जाएगा मोटर सिग्नल, याद रखना, ये तुम्हारा उसका मोटर होता है, याद रखना।
उसका जो वेंट्रल हॉर्न का फंक्शन होता है मोटर सिग्नलिंग, मतलब ये तुम्हारा सिग्नल भेजेगा तुम्हारा कोई भी ऑर्गन को तुम्हारा वाया स्पाइनल नर्व के जरिए। लाइक दैट उसका जो तुम्हारा डोर्सल होता है ये उसका सेंसरी होता है, याद रखना एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये उसका सेंसरी होता है, ठीक, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ऊपर वाला होता है सेंसरी, मतलब ये रिसीव करेगा सिग्नल, और ये तुम्हारा होता है तुम्हारा मोटर। तो एक बेसिक आइडिया है, क्योंकि ये हमको हेल्प करेगा व्हेन वी स्टडी अबाउट द रिफ्लेक्स एक्शन, ये तुमको हेल्प करेगा, ठीक। तो ये उसका तो सेंट्रल कैनल हो गया, ये उसका सेंट्रल कैनल, यहाँ पे क्या होता है, इट इज फिल्ड विद द सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड, ये उसका सेंट्रल कैनल है बच्चा लोग, सेंट्रल कैनल, इट इज फिल्ड विद द सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड, ठीक, ओके। डिसाइड दैट तुम और भी कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट यहाँ पे याद रखना, ठीक, तुमको कुछ पॉइंट्स दे रहा हूं, मेरे को बताओ इसका आंसर बताओ मेरे को, ठीक, कुछ पॉइंट्स यहाँ पे मैं लिख रहा हूं, ठीक, दोज आर रिलेटेड टू स्पाइनल कॉर्ड, कुछ पॉइंट्स मैं तुमको यहाँ पे पूछ रहा हूं, ठीक, कुछ पॉइंट्स, एक पॉइंट तुमको मैं बता रहा हूं यहाँ पे, दैट इज कॉल्ड पोनस मेडुलरिस, क्या होता है, ठीक, हाँ यस वेरी गुड, डोर्सल गैंग्लियन मेड अप ऑफ स्यूडो यूनिपोलर न्यूरॉन, वेरी गुड, ठीक है। तो एक होता है कोनस मेडुलरिस तुम्हारा होता है, तो इसका मतलब तुम मेरे को बताओ व्हाट इज कोनस मेडुलरिस, ठीक, और एक तुम्हारा होता है तुम्हारा कॉडा इक्विना, ठीक, कॉडा इक्विना तुम्हारा क्या होता है, ये दोनों वर्ड का मीनिंग बताओ, व्हाट इज कोनस मेडुलरिस एंड व्हाट इज कॉडा इक्विना, ये दो पॉइंट थोड़ा है तुम्हारा, दिस पॉइंट्स आर रिलेटेड टू स्पाइनल कॉर्ड, मतलब अगर हम कुछ क्वेश्चन बनाएंगे तो इसी से क्वेश्चन तुम्हारा बनेगा कि कोनस मेडुलरिस क्या होता है स्पाइनल कॉर्ड का और कॉडा इक्विना क्या होता है, देखो तुम बता दे रहा हूं, खुद ही बता दे रहा हूं, समझ में, थोड़ा इसको मैं इरेज कर रहा हूं, देखो सपोज ये हो गया हमारा स्पाइनल कॉर्ड, सपोज ये तुम्हारा हो गया बैकबोन, ठीक, ये सपोज तुम्हारा हो गया बैकबोन वर्टिब्रल कॉलम, ठीक, ये तुम्हारा कॉक्सिक्स लास्ट वर्टिब्रा, कॉक्सिक्स लास्ट वर्टिब्रा, ठीक, तो ये तुम्हारा हो गया, सपोज ये हमारा हो गया बैकबोन, क्योंकि तुम्हारा बैकबोन के अंदर ही तो तुम्हारा है स्पाइनल कॉर्ड, है कि नहीं, स्पाइनल कॉर्ड तुम्हारा कहां पर, इट इज प्रेजेंट, इट पासेस थ्रू योर बैकबोन, ठीक, बैकबोन में हमारे न्यूरल कैनाल गया है इन द बैकबोन, ओके, तुम्हारा इनसाइड द बैकबोन वी हैव द न्यूरल कैनाल, सेंट्रल न्यूरल कैनाल में तुम्हारा गया स्पाइनल कॉर्ड, तो ये जो तुम्हारा स्पाइनल कॉर्ड यहां पे गया है, ठीक, तो स्पाइनल कॉर्ड जो तुम्हारा है पूरा एंड तक तुम्हारा नहीं गया है, तुम्हारा अप टू सेकेंड और थर्ड लंबर वर्टिब्रा तक यही तुम्हारा स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक, जो स्पाइनल कॉर्ड हमारा गया है इट नॉट एक्सटेंड अप टू द टिप, ये तुम्हारा अप टू यहां तक ही तुम्हारा गया है बच्चा, यहां तक ही तुम्हारा गया है, तो ये कोनिकल पार्ट को बोलते हैं तुम्हारा कोनस मेडुलरिस, इसको हम बोलते हैं कोनस मेडुलरिस, ठीक, ओके। उसके बाद जितने सारे तुम्हारा क्या तुम्हारा है स्पाइनल नर्व्स, यहां सब है स्पाइनल नर्व्स आर देयर कमिंग आउट लाइक द हेयर ऑफ द हॉर्स टेल, ये सब स्पाइनल नर्व्स का रूट सब है, इनको हम बोलते हैं कॉडा इक्विना, इनको बोलते हैं कॉडा इक्विना, ठीक। और तुम्हारा क्या है, एक इंपॉर्टेंट इलास्टिक फाइबर यहां पे गया है विच कनेक्ट्स द टिप ऑफ द कॉडा इक्विना विद द कॉक्सिक्स बोन, ठीक, इसको हम क्या बोलते हैं फाइलम, मैं तो नेक्स्ट क्लास में समझा दूंगा, ठीक, आज तो टाइम ओवर हो गया है। तो तीन वर्ड याद रखना स्पाइनल कॉर्ड में, एक होता है कॉडा इक्विना, व्हाट इज कॉडा इक्विना याद रखना, कोनस मेडुलरिस याद रखना, कोनस मेडुलरिस एंड तुम्हारा फाइलम टर्मिनले, द कोनिकल टिप को बोलते हैं कोनस मेडुलरिस, रूट्स ऑफ द स्पाइनल नर्व्स हैंगिंग इसको बोलते हैं कॉडा इक्विना, कोनस मेडुलरिस और कॉक्सिक्स बोन में एक तुम्हारा फिलामेंट जैसा तुम्हारा है दैट इज कॉल्ड फाइलम टर्मिनले।
ठीक। तो बच्चों टाइम इज ओवर, तो नेक्स्ट क्लास हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो गुड नाइट टू ऑल, ठीक। होप व्हेन यू विल गेट द नोटिफिकेशन यू विल अटेंड।